दादी बुढ़े के साथ ऊंट पर रेगिस्तान में घूमने आती है कि तभी बुढ़ा दादी को ऊंट से धक्का देकर भाग जाता है। तभी दादी को सोने का एक लोटा मिलता है। दादी उस लोटे को आइस हाउस ले जाती है और उसमें कुछ पत्थर डाल देती है कि अचानक लोटे से सोने के पत्थर निकलने लगते हैं। फिर दादी उन्हीं पत्थरों पर सो जाती है कि अचानक बुढ़ा लोटे में पानी डालकर भाग जाता है। फिर लोटे से पानी निकलने लगता है और अचानक इतना ज्यादा हो जाता है कि पूरे रेगिस्तान में फैल जाता है और पूरे रेगिस्तान में एक बड़ा बाढ़ आ जाता है। फिर दादी हिम्मत करके लोटे को पकड़ती है और बाढ़ के ऊपर स्केटिंग करते हुए बहुत दूर ले जाती है और लोटे पर बहुत सारी रेत डालकर उसे बंद कर देती है, जिससे सारा पानी सोख लिया जाता है। फिर दादी दुखी हो जाती है कि किसी ने लाइक और